एप्लीकेशंस के लिए थोड़ा सा कतराते हैं, क्योंकि यार काफ़ी बार ऐसा होता है, काफ़ी ज़्यादा भीड़ इकट्ठा हो जाती है और फिर मैं सभी से ढंग से मिल भी नहीं पाता, तो मुझे काफ़ी बुरा लगता है। अभी देखो यार, काफ़ी भाई लोग मिले, उनका नाम भी नहीं लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। पार्ट 7 भी देख लीजिए, लाइक से सब्सक्राइब कमेंट जरूर कीजिए।